दोस्तों, आज मैं फिर एक बार डॉक्टर खालिद हुसैन साहब 40 सालों तक विदेश में रहे, अमेरिका जैसे मुल्क में, बरतानिया में और गल्फ में वो पटना आए हुए हैं। ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि डॉक्टर साहब जागरूकता के लिए जन जागरण अभियान के तहत खास बीमारियों को, जो आम बीमारियां हैं, उसके सिलसिले में गुफ्तगू कर रहे हैं मुझसे। और आप भी हमारे वीडियोस को काफ़ी पसंद कर रहे हैं। आज का विषय है खांसी, और खांसी में कोई खांसियाँ भी हैं जो काफ़ी तकलीफदा होती है, और ये बीमारी तो आदमी बहुत नजरअंदाज करता है, जबकि प्रचार में भी सरकार दिखाती है कि आप खांसी को इग्नोर न करें। तो हम डॉक्टर साहब आपसे चाहेंगे कि मेरे व्यूअर्स के लिए आप खांसी जो कॉमन बीमारी है, बच्चे से लेकर बूढ़े तक, और बच्चे में ज़्यादा और बूढ़े में भी ज़्यादा ये बीमारी पाई जाती है। तो इस बीमारी के बारे में आप बताइए कि इसके बीमारी के लक्षण क्या होते हैं, और हम खांसी जैसी बीमारी को हल्की बीमारी समझकर इलाज से दूर रहते हैं, तो उसके क्या बुरे नतीजे निकल सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। ये हम लोग इसको क्रॉनिक कफ कहते हैं जी, जो कि परसिस्ट कर रहा हो, जो कि हट नहीं रही हो खांसी, और ये बहुत तरह की होती है। एक ड्राई कफ होता और एक विद एक्सपेक्टोरेशन होता, यानी बलगम के साथ जी, और कुछ होता ऐसा कफ की जो 2-4 दिन में ठीक हो जाए। तो डेफिनेशन इसका ये है कि अगर 8 वीक्स यानी 2 महीना से ज़्यादा अगर खांसी परसिस्ट करती है एडल्ट्स में, तो वो क्रॉनिक कफ के कैटेगरी में आती है जी। और अगर बच्चों को 4 हफ्ते से ज़्यादा खांसी रहती है तो वो क्रॉनिक कफ में आती है जी। ये इसका 2 डिमार्केशन है। क्रॉनिक कफ के बहुत सारे कॉजेज हैं। जो नॉर्मल कॉजेज है, जैसे टोबैको स्मोकिंग, अल्कोहल, और उसके बाद से जो है उनको जो है कोई और सेकेंडरी डिजीज अगर है, जैसे हार्ट फेलियर है, अस्थमा है, ये सब में जो है वो क्रॉनिक कफ परसिस्ट करता है, और लोग समझते हैं और डिनाई करते हैं कि चलो ठीक हो जाएगा, कोई ऐसी बात नहीं है, और घरेलू नुस्खे आजमाने तो उससे फायदा नहीं होता। तो इन्वेस्टिगेशन में यहाँ पर जो कॉमन कॉज है टीबी का है जी, अस्थमा है जी, और उसके बाद से जो है वो कुछ दवाइयाँ हैं जिनसे कि खांसी होती है। तो ये जो है जैसे कि एस इनहिबिटर की ब्लड प्रेशर में दी जाती है, उससे कुछ इसमें दवाई टैबलेट्स में क्रॉनिक कफ हो सकता है। तो देखा गया है कि आप अगर उसको दवा को बंद कर दें तो खांसी बंद हो जाती है जी। तो जब कोई चीज़ बीमारी है तो उसका इन्वेस्टिगेशन जांच की जरूरी है। तो उसमें जो नॉर्मल ब्लड काउंट और सारी चीज़ें चेक करना चाहिए, और अगर अस्थमा सस्पेक्ट कर रहे हैं तो उससे पूछें कि आपके ख़ानदान में किसी को अस्थमा था या नहीं, क्योंकि देखा गया है कि ये वो मैंने ट्रांसमिटेड डिजीज है, हेरिडिटरी है। तो उसके लिए आपको PEFR हम लोग करते हैं जैसे कि उससे पता चलता है कि आपके पूर्वजों में कोई अस्थमा की बीमारी या अस्थमा की बीमारी और अस्थमा है तो उसमें जो है कितना वो जो है सीरियस है या मिड लेवल है या अभी शुरुआत है, तो वो सब टेस्ट किया जाता है, ब्लड टेस्ट किया जाता है। चेस्ट एक्सरे बहुत कॉमन है, क्योंकि निमोनिया में भी जो है खांसी होती है, चेस्ट इन्फेक्शन जी, और उसमें बलगम बहुत आता है। तो हम लोग सारी बाई ओक्लूजन यानी सारी चीज़ को कंसिडर करते हुए बाई ऑक्लूड करते हैं और उसके बाद से ट्रीटमेंट पर पहुँचते हैं। तो बहुत सारी कॉज जैसे एसिड रिफ्लक्स है, तो एसिड रिफ्लक्स में गैस्ट्राइटिस की वजह से खांसी बहुत होती है, एसिड रिफ्लक्स डिजीज। तो अगर आप उसका ट्रीटमेंट करेंगे खांसी गायब हो जाएगी। सेकेंडरी कॉज अगर लंग में कोई कैंसर है, मेलिग्नेंसी है, उसका अगर आपको पता चला तो नेसेसरी ट्रीटमेंट करना चाहिए।
हार्ट फेलियर है तो उसका ट्रीटमेंट करना चाहिए। आप दवाई ले रहे हैं जैसे कि इनहिबिटर्स, अगर खांसी है तो उसको बंद कीजिए। तो ये सब चीज बाय ऑक्लूजन होती है। निमोनिया है तो अगर आपने एक्सरे किया, ब्लड टेस्ट किया, पता चला आपको शक हुआ निमोनिया का है, तो आपको फर्दर टेस्ट करना होगा और उसका ट्रीटमेंट देना होगा। तो हम लोग कहते हैं ऑक्लूड द कॉजेज एंड देन ट्रीट द प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर्स, अवॉइड एंड ट्रीट द प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर्स। यानी जो चीज़ से प्रेसिपिटेट होती है उसको आप दूर कीजिए और ट्रीट कीजिए कॉजेज को, और उसके बाद से खांसी ठीक हो जाएगी। इसमें बहुत सारी दवाइयाँ जो कि दी जाती हैं डिपेंडिंग अपॉन द कफ एंड द कॉज ऑफ द कफ। तो ये सब सारी चीज़ें जो है खांसी का ये है। मगर जो कॉमनेस्ट कॉज है टीबी है, एस्मा है, COPD है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, एम्फाइसेमा है, ये सब चीज़ों में जो है बहुत ये खांसी जो है बहुत परेशान करती है। अच्छा, अस्थमा वाले को हमने देखा है कि बहुत सारे पेशेंट्स को हमने देखा है बहुत परेशान कि वो जो है 10 कदम भी क्या 5 कदम नहीं चल सकते, और 5 कदम चलने के बाद उनको बहुत परेशानी हो जाती है, दम टूटने लगता है। तो उसमें ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज भी किया जाता है और जो है चेस्ट फिजियोथेरेपी भी दी जाती है जी, तो उनको उससे बहुत रिलीफ होता है। और दवाइयाँ हैं, इनहेलर्स हैं, नेबुलाइजर्स हैं, IV इंजेक्शन अगर सेकेंडरी इन्फेक्शन में से, ये सब चीज़ दी। अच्छा, एक बात भ्रांति ये भी है सर कि इसके बारे में कहा जाता है आमतौर पर गाँव देहात में अस्थमा नहीं करते हैं लोग, दमा करते हैं। हाँ, दमा ये दमा की बीमारी है, तो उसके बारे में भ्रांति ये भी है कि दमा की बीमारी अच्छी होती है, दम के साथ जाती है, माने टिल लाइफ। तो क्या ये सच्चाई है? ये नहीं सच्चाई है। हमने बहुत लोगों को ट्रीट किया है अस्थमा की, और बचपन में हुआ फिर डिसअपियर कर गया। लेटर ऑन समटाइम्स एडल्ट लाइफ में वो रीअपियर कर सकता है। मगर आपको जो चीज़ से एलर्जीज है, परहेज है, वो एलर्जीज को अवॉइड कीजिए तो नहीं होगा। जैसे खाने पीने में अगर कोई दही खाता है उससे उसको बढ़ जाता है, तो उसको नहीं खाना चाहिए। और तीसरी चीज़ की जो है वो इनहेलर्स उसको लेना चाहिए जो कि उसको हेल्प करेगा। हाँ, जब बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगे उठने में वो इनहेलर का इस्तेमाल। और हम लोग एडवाइस करते हैं नेबुलाइजेशन, अपना मशीन रख के नेबुलाइजर दे, मतलब बहुत सीरियस है और उससे वो ठीक हो जाती है जी। और एक PEFR मशीन आती है, उससे चेक किया जाता पीक एक्सपायरेटरी फ्लो मीटर जी कि कितना लेवल है उसका। उससे जो हम लोग पता करते हैं कि मॉडरेट है, लिटिल माइनर है या सीवियर है अस्थमा, वो डिसाइड करता किस तरह का है। अच्छा, अस्थमा जो है वो अगर उसको बहुत दिनों तक झेला जाए तो क्या वो कैंसर भी हो सकता है? नहीं, कैंसर का इसी वक्त डाउट है अगर आप स्मोकर हैं जी, क्रॉनिक स्मोकर और अल्कोहलिज्म, ये सारी चीज़ें जो है कैंसर तो नहीं मैं अस्थमा तो एग्रीवेट कर सकती है जी, उसको बढ़ा सकती। तो इसलिए स्मोकिंग तो ऐसे भी हम लोग मना करते हैं जी। और उसके बाद से जो है ज़्यादा ठंडी चीज़ वगैरह खाना अवॉइड करना चाहिए। और उसके बाद से उसको ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। अगर ट्रीटमेंट वो समझता है कि एक दिन में ख़त्म हो जाएगा तो ये वो नहीं पॉसिबल है। दवा लेना है, लॉन्ग टर्म ब्रोंकोडाइलेटर्स लेना है, इनहेलर्स लेना है, और इसका गार्गिल से भी फायदा होगा। गार्गिल या उसके बाद से जो है ये स्टीम इनहेलेशन, इन सब चीज़ों से बहुत फायदा होता है। तो ये सब करेंगे तो जो है अकॉर्डिंग वगैरह जैसे पहले का अवॉइड एंड ट्रीट द प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर्स, जो चीज़ से प्रेसिपिटेट करता है उसको अवॉइड करें और जो अंडरलाइन कॉज है उसको ट्रीट करें, खांसी ठीक हो जाएगी। अच्छा, एक खांसी के बारे में लोग कहते हैं गांव देहात में इसको कुकुर खांसी कहते हैं, माने वो लगातार रात में अगर सुबह उठ गई तो आदमी खांसता ही रहता है। हाँ, तो वो जो है वो खांसी के बारे में होता है, वो तो जो है समटाइम्स हुपिंग कॉफ भी उसको कहते हैं। तो हुपिंग कॉफ का सेल्फ लिमिटिंग डिजीज है, ठीक हो जाएगी। और आजकल तो इम्यूनाइजेशन वगैरह अगर दिया हुआ है तो होना भी नहीं चाहिए, इसलिए वो अपनी ऑलमोस्ट एक्सटर्मिनेटरी हो गई है। और बच्चों में माने कि जैसे गीला कपड़ा पहन के बच्चा सो गया, उसको छाती में ठंडक लग गई थी, उसको खांसी हो सकती है। तो ये सब चीज़ों को अवॉइड करना है। जैसे अवॉइड
जो चीज़ें से बढ़ सकती है उसको अवॉइड करें और ट्रीट करें अंडरलाइन कॉज को, बस खांसी ठीक हो जाएगी। अच्छा, एक खांसी ये होती है कि जिसमें कि आदमी को लगता है कि बलगम जो है वो यहाँ फंसा हुआ है, बार बार जो है कोशिश करता है कि कुछ बलगम निकल आए, वो निकलता नहीं है, तो वो खांसी में ही ऐसा होता है। वो ब्रोंकाइटिस की एक बीमारी है, उसमें भी हो सकता है। क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज जिसको कहते हैं, जो ऑब्स्ट्रक्शन एडमिस को कॉज कर सकता है, उसमें हो सकता है। एस्थमा में भी हो सकता है। अब एक कार्डियक एस्थमा है, एक नॉर्मल एस्थमा है, ब्रोंकियल एस्थमा है। ये दोनों में फर्क है। कार्डियक एस्थमा जो है उससे जो है बहुत ज़्यादा सांस फूलती है, जैसे लोग चल नहीं पाएंगे जी। और ब्रोंकियल एस्थमा में तो वही है कि सांस की तकलीफ होती है, मगर डिफरेंशिएट किया जाता है इसलिए से ब्लड इन्वेस्टिगेशन से, ब्लड प्रेशर से, चेस्ट ऑस्कल्टेशन से तो पता चल जाता है कि कार्डियक एस्थमा या ब्रोंकियल एस्थमा है। तो मैंने तो बहुत सारे केसेस को ठीक किया है जी, हमें याद नहीं है, मैंने सऊदीया में, इंग्लैंड में, हर जगह मैंने जी और बहुत सक्सेसफुल ट्रीटमेंट हुआ। अच्छा सर, डॉक्टर साहब ये भी होता है कि कभी कभी खांसी तो होती है तो आदमी जब खांसता है तो मुंह में बलगम आ जाता है, हाँ, तो ये क्या होता है? तो उसको चेस्ट में इन्फेक्शन है, उसका ट्रीटमेंट करना होगा, है ना, वो मतलब काफी है चेस्ट में है उसका। लेकिन जब खांसता है दवाई नहीं ले रहा है उसके बावजूद बलगम आ रहा है। हाँ, तो उसको चेस्ट एक्सरे या गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लेक्स है, रिफ्लक्स है, उससे भी होता है। तो ये तो जांच की विषय है, जांच करनी पड़ेगी, चेक करना होगा मरीज को और उसके बाद से ट्रीटमेंट देना होगा। मगर कोई ऐसी सीरियस बात नहीं है कि खांसी जो है वो ठीक करने से सही होगी। हाँ, मन वो ठीक ना हो ऐसी कोई बीमारी खांसी नहीं है। खांसी का इलाज प्रॉपर किया जाए तो ठीक। और एलर्जी कफ होती है, किसी चीज़ से एलर्जी है, कोल्ड से आपने घर में कारपेट बिछाया उससे जो है जी ये डस्ट माइट्स जी उससे मैंने एलर्जी की है। हाँ, बहुत लोगों को बिल्ली से होती है जी। कैट से। और चूहा कैट को देखा सांस फूलने लगी। हमने इनफैक्ट एक पेशेंट को देखा था जो कि बिल्ली जो है वो उसको देख के उसकी सांस फूलने लगी। तो ये सब चीज़ें जो हैं इसकी कॉमन कॉज। हाँ, मैंने कुछ एलर्जी से भी खांसी होती है। एलर्जी का भी बहुत कॉमन है। तो इनका ट्रीटमेंट अगर आप कॉज को एलिमिनेट, जो वजूहात हैं उनको एलिमिनेट करते जाएँ और फाइनल कंक्लूजन पर डायग्नोसिस पर पहुँचे, उसका ट्रीटमेंट दें तो ठीक हो जाएगी। लेकिन खांसी को आदमी आमतौर पर बड़ा नज़रअंदाज करता है और घरेलू जो है मान ले तो लौंग चबा लेना कि भाई लौंग चबा लो, सुस्त में नहीं होती, ये सारी बातें हैं जी। तो मेरे ख्याल से आपका तो ये एडवाइस होगा कि आप खांसी को नज़रअंदाज न करें। हाँ जी, तो उसको ये नहीं कि थोड़ा सा ठीक हो जाएगा। बहुत लोग जो है वो लौंग खा लेते और ये खा लेते हो तो वो सब तो ऐसे ही, मगर हम एडवाइस करते हैं, मेरा एक्सपीरियंस बताता है कि आप अगर हनी शहद को सुसुम पानी में लेमन के साथ घोल के जो है आप मिलाएं और पिए तो उससे बहुत फायदा होता है। तो डॉक्टर साहब, मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आपने वीडियो और भी रिकॉर्ड कराया। आपके जो शुगर पेशेंट के लिए आपने जो रिकॉर्ड कराया था उसको बहुत लोगों ने देखा और बड़ी दुआएं आपको दी। मुझे भी कहा कि आपने बहुत अच्छा ये रिकॉर्ड किया शुगर पेशेंट के लिए। उसके बाद दूसरे तीसरे चौथे वीडियो भी आपने रिकॉर्ड कराया। तो आप इसी तरह हमारे अभियान में सहयोग करते रहें और मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला आपको बहुत सेहतमंद रखे और आपके इस जज्बे को भी जिंदा रखे कि आप दूसरे को अवेयर करें। बहुत शुक्रिया। तो हाई कम्प्लेक्स इसी के ठीक सामने है। लोकेशन के लिए ये लैंडमार्क ये, और इस बैंक के नज़दीक इसी कैंपस में क्लिनिक है। नीचे ओल्ड पटना हार्डवेयर, तो क्लिनिक फर्स्ट फ्लोर में और ये रास्ता है। ये कोटका बैंक, ये कोटका महिंद्रा बैंक से बिल्कुल सटा हुआ है। ये दरवाजे
बंद रहते हैं, लेकिन लॉक नहीं। आप इसी के जरिए आप ऊपर जा सकते हैं।